तो सो गाइस ये पे कुत्ता बहुत प्यारा है, तो अब उनको बुलाएंगे तो कितना आएगा। अच्छा सा ये देखिए कुत्ता इतना प्यारा होता है कि मत पूछो। ये देखिए आओ ये देखिए कुत्ता इतना प्यारा है कि मत पूछो। आओ आप लोग देखिए, इंसान मतलब खराब होता है, कुत्ता नहीं खराब होता है। क्या कि इंसान मतलब लड़की होता है ना, एक तनी में रंग बदल लेगा, कुत्ता नहीं बदलेगा। एक को और खिला दोगे तो बस समझ लो जीवन भर साथ देगा।